There are 5 vowels in English. इंग्लिश में 5 वॉवल साउंड्स होते हैं ए ई आई ओ यू, जिसमें से हम वॉवल साउंड का ई पढ़ेंगे. ईच वॉवल हैज़ अ शॉर्ट वॉवल साउंड एंड लॉन्ग वॉवल साउंड. हर वॉवल साउंड का शॉर्ट और लॉन्ग वॉवल साउंड होता है. लाइक वॉवल साउंड ई हैज़ अ शॉर्ट ए. वॉवल साउंड ई हैज़ अ लॉन्ग ई. आइए इसको एग्जाम्पल के साथ समझते हैं. शॉर्ट ई की आवाज़ ऐसे निकलेगी. लाइक न ए ट नेट, प ए न पेन, टी ए न थैन, ह एन न हैन, प एट पट, ए ग एग, पेंसिल पेंसिल, से ए ल सेल, चे ए क check, and ant, jelly jelly, le egg leg, ne egg neck, when लॉन्ग ई कॉन्सोनेंट के स्पेलिंग्स पढ़ते हैं अब. ई ई ए ई आई ई वाई एंड ई वाई. जब भी किसी वर्ड में 2 वॉवल साउंड इकट्ठे आते हैं तो एक को साइलेंट कर दिया जाता है. आए एग्जाम्पल से समझते हैं. श ई शी, जी ई न जीन, प ई स पीस, न ई स नीस, फ ई ट फिट, टर ई ट्री, थ री थ्री, बी ई न बीन, प ई च पीच, री सी ट रिसीट, जी ई फ चीफ, बेबी बेबी, हैप्पी हैप्पी, मनी money. Watch more videos. Follow my channel English with Sabha 07.